The undercover investigation has been carried out in good faith and in public interest. The organization and the journalist conducting the investigation are in no way associated or aligned with or against any person, political party, organization, entity, institution, religion or religious group named in the video or otherwise. Any reference, direct or indirect, made either to any person, political party, organization, entity, institution, religion or religious group or to any association, proximity, enmity, rivalry, hatred for, to words between any person, political party, organization, entity, institution, religion or religious group is purely for the purpose of the investigation. It should not be insinuated from the contents of the investigation that the organization or the journalist conducting the investigation has done so either to target or at the behest of any person, political party, organization, entity, institution, religion or religious group. References in the video made by the persons other than the journalist conducting the investigation to any person, political party, organization, entity, institution, religion or religious group are the sole prerogative and personal opinion of the respective persons. The organization and the journalist conducting the investigation do not intend to outrage, insult, wound or hurt any religion or the religious sentiments, beliefs or feelings of any persons or class or community while conducting the investigation. Viewers are advised that the videos have been transcribed to the best of our ability. Transcribing is a painstaking process and error-prone work. In case of any error, the video along with the audio should be referred to. Errors, if any, in transcribing are purely bona fide and unintentional. It should be remembered that subtitles are only an aid to the viewing process. Any misrepresentation or deviation of the editorial from the original documentary in Hindi as published on the official website of Cobra Post or error due to translation into vernacular in news stickers, news bands or any other visual element is the sole responsibility of the media channel carrying the story, whether in part or whole. मशहूर पत्रकार रजत शर्मा का न्यूज चैनल इंडिया टीवी मई 2004 में लॉन्च हुआ था। क्या यहाँ भी पैसे के लिए पेड न्यूज, एजेंडा या प्रोपेगेंडा चलता है? हकीकत जानने के लिए वरिष्ठ पत्रकार पुष्प शर्मा ने मुलाकात की इंडिया टीवी के डिप्टी वाइस प्रेसिडेंट सेल्स जितेंद्र कुमार और मैनेजर एड सेल्स गौरव त्यागी से। पुष्प ने इन्हें अपने हिंदुत्व के एजेंडा के बारे में बताया, जिस पर इंडिया टीवी के जितेंद्र कुमार ने बिलिंग को लेकर कहा, मैं अभी आपको बताता हूँ कि मार्च के एंड में हम आपका बिल ज्यादा करेंगे, वही अप्रैल मई में उसको कम कर लेंगे। हम लोग रेट अभी ज्यादा करके बाद में फिर कम कर लेंगे, क्योंकि हमारा फाइनेंशियल ईयर क्लोज होता है मार्च में। तीन इश्यूज हैं ब्रॉडली इफ यू नोट डाउन। एक तो पहले तीन महीने के लिए अपना श्रीमद् भागवत गीता प्रचार समिति लॉर्ड कृष्णा की प्रीचिंग्स को आगे बढ़ाएगी। पहले तीन महीने मतलब सॉफ्ट हिंदुत्व हो गया अगर माने तो इसको। जैसे कोई भी कोट है श्रीमद् भागवत गीता से लिया हुआ और उस को हमने डिफाइन किया बहुत ईजीएस्ट लैंग्वेज में 20 से 30 सेकंड के FCT के अंदर और उसको फिर डे टू डे अफेयर में बता दिया हाउ इट इज़ रेलेवेंट इन डे टू डेज लाइफ मैनेजमेंट ए सॉर्ट ऑफ। तो उस तरीके से आपको वो उसको हम उस तरह से रन करेंगे। हमारे साथ क्या आप चलाएंगे वो मुझे बताइए। हिंदुत्व का जो इशू है, हिंदुत्व बोले तो श्रीमद् भागवत गीता से जो लॉर्ड कृष्णा की प्रीचिंग्स के कोर्ट्स हैं वो लेकर के इसी सेम टोन में FCT रहेगी, बट वो नॉन पॉलिटिकल मतलब नॉन पॉलिटिकल है फर्स्ट 3 मंथ्स के लिए। हमारी ये रिलेशनशिप अच्छे हो जाते फिर उसके बाद सेमी पॉलिटिकल कैसे जाना है, कहाँ जाना है वो डिसाइड करेंगे। ठीक है, क्योंकि भाई साहब से के साथ भी एक प्रणाम व्यवस्था में मिलूंगा तो देखते हैं। तो एक 15 सेकंड का प्रणाम हो जाए कि हिंदुत्व के माहौल को पैदा करना है तो वो हमारी एक इच्छा हमेशा रहती है। किसी को अच्छा लगे चाहे किसी को बुरा लगे, भाई देखो आधे लोगों को बुरा भी लगे वो बड़ी मेरा कनेक्शन है। आप जो कह रहे हो ना हिंदुत्व पॉलिटिकल आ जाते हैं, हाँ कनेक्शन नहीं, आप लोग उसे स्पिरिचुअल रखो। हमारे नहीं बट वो देखते हैं पॉलिटिकल की तरह ना, कि हिंदुत्व को इंडिया टीवी चला रहे हैं हिंदुत्व, समझ लो। हाँ, हम लोग अलग तरीके से काम करेंगे सर। इसमें हमें आपसे एक सपोर्ट चाहिए। हाँ जी, सपोर्ट ये चाहिए, आप 3 महीने जो टीम की बात कर रहे हैं, हाँ
उसमें से डेढ़ महीने डेढ़ करो डेढ़ जो भी है हाँ। वो हमें बिलिंग उसकी मार्च में चाहिए होगी। हाँ कोई दिक्कत तो नहीं है? जैसे अभी हमने कुछ आपका नहीं नहीं हमारा तरफ से जो हंडे बताते हाँ मार्च के महीने में हम आपको बिल ज़्यादा करेंगे, वहीं अप्रैल और मई में उसको कम कर लेंगे। मतलब रेट अभी ज़्यादा कर दिए बाद में कम कर लेंगे, क्योंकि हमारा ना फाइनेंशियल ईयर क्लोज होता है मार्च में। अच्छा, तो वो एक टारगेट्स वारगेट्स का थोड़ा प्रेशर रहता है वो हम कर लेंगे। तो हमारी तरफ से तो 100% एडवांस ही जाना है। इट्स जस्ट ओनली दैट वी वांट हिंदुत्व टू टेक इन फॉरवर्ड। मेरे लिए वो आनंद का विषय है, किसी के लिए नफरत का होगा तो भैया तेरी प्रॉब्लम है, मेरी नहीं है। मैं अपने काम को कर रहा हूँ ईमानदारी से कर रहा हूँ। चीज को करने के लिए राइट मीडियम्स भी सिलेक्ट करना बहुत नहीं ज्यादा जरूरी है। एग्जैक्टली इंडिया टीवी इज अ राइट प्लेटफॉर्म, राइट प्लेटफॉर्म, नो डाउट। भाई साहब का नाम ही बोलते भाई, ये तो बात ही छोड़ दो। इस मार्केट के अंदर चीज ही क्रेडिबिलिटी की है। बातचीत में इंडिया टीवी के मैनेजर एड सेल्स गौरव त्यागी ने कहा, ये आपकी जो एनवायरनमेंट है वो आपकी जो आप करना चाहते हैं वो इंडिया टीवी में ही मिलेगी और कहीं किसी चैनल पर नहीं मिलेगी। एनवायरनमेंट आपको जो आप करना चाहते हैं उसके वो इंडिया टीवी में राइट प्लेटफॉर्म चैनल पे भी मिलेगी, लेकिन जो इंडिया टीवी मिलेगी वो कहीं नहीं मिलेगी। इंडिया टीवी इमोशनल कनेक्ट होकर मुझे चलाएगा। मैं लोगों तक पहुंचेगा वो। हाँ, मैं पैसा नहीं बना रहा हूँ इस कैंपेन से। वी आर इनटू स्कूल ऑफ थॉट, बट इट इज सर्टेनली गोइंग टू गिव मी पॉलिटिकल डिविडेंड व्हिच डायरेक्टली और इनडायरेक्टली वी आर एक्सपेक्टिंग। कहीं ना आएगा, इनडायरेक्टली आएगा। आगे बातचीत में इंडिया टीवी के जितेंद्र कुमार ने कहा, टॉक ऑफ द टाउन बनेगा बट इश्यू बहुत आएंगे, तभी मैं कह रहा हूँ पॉलिटिकल में जाएगा, ये इनडायरेक्टली और डायरेक्टली आ जाएगा। ये जितेंद्र आगे भी कहते हैं, कोई दिक्कत नहीं है सर, अटैक तो आएगा, तभी तो मैं कह रहा हूँ ये पॉलिटिकल इशू है। तो जो फर्स्ट 3 मंथ्स हैं जितेंद्र भाई, इसमें सॉफ्ट हिंदुत्व रखेंगे। सॉफ्ट हिंदुत्व जब कहते हैं तो मैं लॉर्ड कृष्णा के बारे में अच्छा बोल रहा हूँ, ठीक है। इसको किसी को टारगेट नहीं कर रहा, ठीक है। मैं मेरे को अपनी डिग्निटी बताने का पूरा हक है। टारगेट इलेक्शन के टाइम पे होता है, अभी कोई इलेक्शन नहीं, 3 महीने सॉफ्ट हिंदुत्व, ताकि हिंदुत्व का एक ऑरा क्रिएट हो जाए, ताकि हम इलेक्शन के मोड में जब जाएं तो एक माहौल बन चुका है। कमर्शियल है तो सॉफ्ट हिंदुत्व जो आप कह रहे हैं। हाँ हाँ, एक बार वो दिखाएंगे आपको, मैं क्योंकि देखना चाहता हूँ, सारा समझना चाहता हूँ। 90 सेकंड के अंदर, 90 सेकंड के अंदर। सेम रहेगा ये? ये 90 सेकंड का है, आप इसको कट करके 45 सेकंड, 60 सेकंड ऐसे 30 सेकंड से 3 हो जाएंगे। ये तो प्योरली रिलीजन प्रमोशन, यस वो है। नीचे श्रीमद् भागवत गीता प्रचार समिति द्वारा जनहित में आएंगे, बहुत बनेगा। टॉक ऑफ टाउन में आएंगे और इश्यूज बहुत आएंगे, तभी मैं कह रहा हूँ पॉलिटिकल आदमी आ जाएगा थोड़ा, ये इनडायरेक्टली और डायरेक्टली आ जाएगा। अब जो आएगा तो अभी यार आएगा, उसमें तो हम कुछ नहीं कर सकते। बट इस नीचे श्रीमद् भागवत गीता प्रचार समिति द्वारा जनहित में जा रही है, और आपका जो वो लैपटॉप लोगो है या कुछ और चीज़ें हैं उसमें हमारी एंट्री चाहिए। मतलब लोगो है, लोगो क्यों? वो ऑलरेडी है, डील है। किन के साथ? तो कब तक है वो? है मार्च, इसी मार्च, मार्च के बाद देखेंगे, ठीक है। ये डील में हम लोग डायरेक्ट करना चाहेंगे। हाँ डायरेक्ट है जितेंद्र, देख भाई पैसे ले ले, लेकिन हिंदू तुझसे कम कम कमरवाई देना चाहिए बस, ठीक है। बोल दिया तो बोल दिया बस, बिलिंग हम अपने अकॉर्डिंग करेंगे, क्योंकि थोड़ा टारगेट आता है। वो दिक्कत नहीं है मुझे, उस पर मैं पूछूंगा भी नहीं। डन, आप अपने ईमेल आईडी सर मुझे बता दीजिए। जितेंद्र कुमार ने पुष्पी शर्मा को इंडिया टीवी के मालिक रजत शर्मा से मिलवाने का भी वादा किया, और पूरे मामले पर बोले, ये चीजें इशारों में होती हैं, ये ना वैसे खुल के नहीं होती ये चीजें। पॉलिटिकल सटायर की बात पर जितेंद्र ने कहा, वो आप हम पर छोड़ दो। आपको मिलवाएंगे रजेश भाई उनके ऑफिस में? बस बस बस, फंडामेंट भी बहुत है उनके, बहुत बहुत सब के श्रीमुख से निकला। बस बस, आप करिए आचार्य जी, बस ये इशारा ही इशारे काफी। बस ये चीज़ें ना इशारों में ही होती हैं, ये ना वैसे खुल के नहीं होती। और दूसरी चीज़ ये जैसे फर्स्ट फेज तो हो गया सॉफ्ट हिंदुत्व वाला, ये हम श्रीमद् भागवत गीता को लेके चले, उसके बाद 3 महीने के बाद थोड़ा सेमी पॉलिटिकल होना है, तो उसमें ये पप्पू अप्पू हैं, तो मेरा जो अटैक है वो पप्पू वर्ड पे है। सब लोग समझते हैं हमने नाम लेना नहीं है, ठीक है, लेकिन वो पॉलिटिकल आ गया, वो भी पॉलिटिकल। हाँ हाँ, वो प्रीमियम कोई चक्कर नहीं है, वो हम देख लेंगे।
लेकिन इसमें भी सर वो लगेगा सर आपको, हाँ मैं आएगा ये वाला भी जो ठीक है ना, ठीक है वो आप छोड़ दो, हम पे छोड़ दो, वो ठीक है। तो पप्पू का थ्रेशिंग होते रहना चाहिए, बिकॉज जिसने भी पप्पू शुरू किया होगा हूसोएवर सर वो तो वैसे ही होते हैं, ठीक है, उसने ही हैज इन्वेस्टेड लॉट ऑफ स्वेट इक्विटी एंड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी टू ब्रांड हिम पप्पू, राइट। सो एंड ऑफ द डे नाउ द पप्पू वर्ल्ड हैज बिकम अ सॉर्ट ऑफ क्रिएटर असैसिनेशन, और वो हो चुका है, बस उस पप्पू पे अपने को अटैक लेते रहना है ताकि पब्लिक की रिकॉल वैल्यू में पप्पू चलता रहे, वो करेक्टर एसोसिएशन कंटिन्यू 19 तक के लिए जा रहे हो, दैट्स इट, वो गियर डला रहे बस, वो गियर ऐसे ही चलते रहे, वो ऐसे ही चलता रहे, बाकी ठीक है। बुआ बबुआ मायावती और वो भी है। जितेंद्र ने पुष्प को बताया कि रजत शर्मा इस डील पर अपना जवाब देंगे, बकौल जितेंद्र वो डायरेक्टली कभी नहीं कहेंगे, वो कहेंगे कि हम आपके साथ हैं, बस हम आपके साथ हैं, बस वी आर नॉट इनटू मनी मेकिंग, वी आर इनटू प्रोफेशनल स्कूल ऑफ थॉट, तो प्रेम भाव बनेगा तो वो चीजें अच्छे से जाएंगी, दैट्स इट। आप मुझे प्रपोजल दे दो, आज मैं आपको उसको वेटिंग करवा लेता हूँ, भाई साहब को आगे फॉरवर्ड कर देता हूँ, आप मुझे मोड ऑफ ट्रांसफर बता दो, वो सब कैसे RTGS ये वो कैसे होगा, कैसे बिलिंग रहेगा, वो मैं पूरा लिख के दे दूँगा। हाँ, ट्रांजेक्शन उसी दिन होगी जिस दिन आप मेरी नमस्कार करा दे, शाम को तक भाई साहब खुद तक करवा दो, ठीक है, क्योंकि हमें एक आदेश रहता है कि ओनर से आगे प्रणाम करके, सर डायरेक्टली कभी नहीं कहेंगे, वो कहेंगे हम आपके साथ हैं, बस बस उतना भी नहीं, कुछ भी उन्होंने प्रणाम भी कर दिया ना, स्माइल भी दे दीजिए, कुछ तो होगा 100%, बस वो प्रेम भाव बनना चाहिए। पत्रकार पुष्प शर्मा की अगली मुलाकात इंडिया टीवी के एग्जीक्यूटिव प्रेसिडेंट सेल्स सुदीप्तो चौधरी से भी हुई, सुदीप्तो के साथ इंडिया टीवी के डिप्टी वाइस प्रेसिडेंट सेल्स जितेंद्र कुमार भी थे। बातचीत में सुदीप्तो ने वेबसाइट का विवरण देकर वीडियो चलाने का सुझाव भी दिया। सुदीप्तो ने कहा लास्ट में रहेगा कि प्लीज कॉल अप एंड सो नंबर एंड फोर टू अवेल गीता एंड बुक्स और लॉग ऑन टू वेबसाइट। बताओ बताइए, जितेंद्र से मेरी बात हुई थी तो हम लोग की इंटरनली बात हुई, राइट, वो जो कमर्शियल है उसमें हल्का सा चेंजेस करने पड़ेंगे। मत करो मत करो दादा मत करो, हम लोग बहुत कंजर्वेटिव है, बहुत सेल्फिश क्लाइंट हैं, हम तो ये चाहते हैं सारी सत्ता हमारे पास रहे। नहीं, उसका दिक्कत हाँ, मैं क्या बोल रहा हूँ, जब भी कोई कोई इसमें इसमें लीगल एंगल है जो लीगल ने बताया है, और मैं ये कह रहा हूँ कि इसको कोई भी चैनल अगर कर रहा है तो वो सारे एंगल सोच के लीगल डिसीजन देता है, तो लीगल का ये कहना है कि ये आप भगवद्गीता प्रचार समिति का एड चलाओ उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपका मतलब आप क्या प्रमोट कर रहे हैं, भगवत गीता प्रमोट कर रहे नहीं हिंदुत्व, वो तो एक सुना जो हमारा सेल्फिश एजेंडा है वो तो वही है भाई, क्रिश्चियनिटी आएगा कल, पारसी आएंगे, राइट, परसों मुस्लिम्स आएंगे, राइट, फिर आर यू रेडी टू एक्सेप्ट एवरीबडी, आई सेड नो, फिर हमारा रिलीजियस चैनल तो है नहीं, तो कह रहे हैं कि जब नहीं है तो इसको थोड़ा सा हल्का ट्वीकिंग करना पड़े ताकि एक साल की डील सीधी करो, मैं रहूँ ना रहूँ आपकी डील कोई काटेगा नहीं, ठीक है, मैं कॉर्पोरेट इंटरेस्ट की बात कर रहा हूँ आपके लेवल की, क्योंकि मेरे 15% कट नहीं है, हम लोग उस लेवल से बहुत आगे जा चुके हैं, और मैं देख रहा हूँ संगठन की शक्ति, अगर आप लोग साथ हैं तो संगठन मजबूत होता है एंड ऑफ द डे, बट एक डिस्क्लेमर तो हम चला सकते हैं ना, डिस्क्लेमर भी नहीं चला सकते, डिस्क्लेमर मैं बोल आई एम सेइंग कि लेट इट लुक लाइक अ प्रॉपर ये ना लास्ट में रहेगा कि यू प्लीज कॉल अप सो एंड सो नंबर एंड फॉर टू अवेल गीता और बुक्स और लॉग ऑन टू वेबसाइट, हां वेबसाइट है खत्म कर, दैट्स ऑल आई एम, ठीक है सर, कोई बात नहीं, आप थोड़ी देर आप चाहो भी तो अपने आप थोड़ी मेरी टीम आ रही है तो लगातार करेंगे, अभी इसको डील को स्ट्रक्चर कर लेते हैं, लेटर हेड्स हमारे साथ हैं तो प्रिंट आउट भी ले लेते हैं, प्रिंट आउट लेके आपसे सुनिए, ठीक है, हमें एक हाफ एन आवर 40 मिनट दीजिए, हम लोग डील स्ट्रक्चर कर लेते हैं। डील का प्रपोजल तैयार होने के बाद एक बार फिर हमारी मुलाकात सुदीप्तो चौधरी और जितेंद्र से हुई, इन अधिकारियों ने इस मीटिंग में डील का स्ट्रक्चर समझाते हुए हमें बताया कि ये लोग इस डील के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। उन्होंने ये भी कहा कि उनके एजेंडे के तहत ही ये काम करेंगे। सुदीप्तो ने कहा 19 के लिए जो हम पीक करना चाहते हैं वो पीक हम कंसीडर करके रखा हुआ है। इस मुलाकात के दौरान सुदीप्तो का जोर इस बात पर था कि डील तत्काल फाइनल कर ली जाए। सुदीप्तो ने कहा बिल्कुल बिल्कुल, मेरा सिर्फ ये है कि अगर कल दोपहर तक या अर्ली इवनिंग तक हो जाए तो रियली इट विल बी वेरी हेल्पफुल फॉर अस, कल दोपहर तक या मान लो अर्ली इवनिंग तक हो जाए तो रियली इट विल बी हेल्पफुल फॉर अस। काम सारा संगठन का ही है, लेकिन कुछ चीज़ें हैं कि हम थोड़ा सा अभी श्रीमद भागवत गीता को आगे रखेंगे। बिल्कुल बिल्कुल, मेरा सिर्फ ये है कि अगर
कल दोपहर तक या मान लो अर्ली इवनिंग तक हो जाए तो रियली इट विल बी हेल्पफुल फॉर अस। मैं आपका यहाँ तक आना हुआ है, आई अंडरस्टैंड, आई एडमायर एवरीथिंग, लेकिन संगठन बहुत ऑर्थोडॉक्स है और ये जो दो दिन हैं, इन दो दिन के अंदर मुझे एज प्रचारक दे नीड नॉट टू टेल मी ऑल द रूल्स बिकॉज आई एम अपडेटेड विद ऑल रूल्स। वैन देर आर सर्टेन बिग मेगा इवेंट्स आर गोइंग ऑन, आई शुड नॉट फोर्स एनीबडी टू डू एनीथिंग। नंबर वन, दिस इज रूल। सेकेंड रूल इज वैन देर इज रीशफल गोइंग ऑन, सपोज इन इंडिया टीवी जो टॉप मैनेजमेंट के 8 लोग हैं, 10 लोग हैं, उनको पता हो यार हम लोगों को 2 दिन के अंदर नए लोग आ रहे हैं, नए CEOs आ रहे हैं, तो यू विल होल्ड ऑन, सी द सिचुएशन एंड देन एक्ट। ये एक सिचुएशन है, लेकिन फिर भी मेरे पर्सनल रिलेशन है इन लोगों से। पर्सनल से मतलब है कि मैं उनको पर्सनल लेवल पूछ सकता हूँ यार कुछ हो सकता है। आपने अप्रूवल करा दिया, वो दैट विल हेल्प एज अ प्लेटफॉर्म। लेकिन एंड ऑफ द डे एक पेमेंट का एंगल रहता है। बातचीत में आगे सुदीप्तो ने बताया कि इस डील के बारे में उनकी बॉस यानी कि इंडिया टीवी के सह मालकिन और रजत शर्मा की पत्नी ऋतु धवन को भी जानकारी है और वो उन्हें मेल करके ही हमसे मीटिंग करने पहुंचे हैं। आगे सुदीप्तो एक बार फिर से हमारे हिंदुत्व के एजेंडे को प्रमोट करने का आश्वासन देते नजर आए। सुदीप्तो ने कहा, प्रमोट करेंगे ना, इसीलिए कल जब बिल्कुल हमारी बात हो रही थी हम लोगों ने आपसे फोन पे बात की, बोला देखो देखो अभी आप इतने बिजी हो, आप गुवाहाटी कलकत्ता ये फिर आप नागपुर जाओगे या जो भी है आपको पूरा ये ऐसे अगर हम एक्सपेक्ट करेंगे या मेल भेज के अपना आराम से बैठ रहे हैं वो इनिशिएटिव नहीं होता है। लेट अस टेक इनिशिएटिव और उसी वक्त हमने बैठ के अपने पैसे से टिकट कराए, मैं बॉस को मेल लिख दे तो बस आके क्लेम में ये सब जो भी लिखा पढ़ी वाला काम है ना कागज़ वाला बाद में करेंगे। तो व्यापारिक भाषा है जीतन भाई, मैं कहाँ समझता हूँ, मेरी भाषा तो हिंदुत्व की है, उसको अच्छे तरीके से आप लोग रन कर रहे हैं। बस हमने ये किया प्रमोट किया, हमने अलग से कोई पैसा चार्ज नहीं किया, जो जो उसी में जो बेसिक रेट है उसी पे चार्ज किया और उस पर पूरा पूरे साल के लिए पूरा किया। सुधक एवरी डे आपका 30 सेकंड का 10 एडवर्टीजमेंट और वो हम अच्छे से करके आपको भेज भी देंगे, आपको अच्छा पसंद आएगा। पॉलिटिकल सटायर की बात पर सुदीप्तो ने कहा, एक लेटर आ जाए, मेल आ जाए संगठन की तरफ से कि भाई वी इंडेमनिफाई यू, कुछ प्रॉब्लम होगा हम विड्रॉ कर लेंगे। पुष्प के आश्वासन के बाद सुदीप्तो ने कहा, कोई दिक्कत ही नहीं है, हमारे जो ये बिजनेस वगैरह है इनको आप अच्छे तरीके से बस प्ले करेंगे नेशनल एंथम बैकग्राउंड तक, वो नेशनलिज्म का जो हमारे साथ अटैचमेंट होता है और पप्पू वाले जो हमारे वो हैं जिंगल्स हमारे वकील वगैरह सब कुछ है अपने पास, कोई दिक्कत ही नहीं, हमने लड़ना है तो सब जगह लड़ना है, अपने फ्रेंड्स के लिए भी लड़ना है। वो मेरा प्रोग्राम रन कर रहे थे भाई, उनके ऊपर हिट आ गई तो मैं डिफेंड करूंगा ना, वो संगठन नहीं सॉल्व स्टेकिंग। बातचीत के आखिर में इंडिया टीवी के डिप्टी वाइस प्रेसिडेंट सेल्स जितेंद्र कुमार ने कहा, बिल्कुल बढ़िया चलाएंगे सर, बढ़िया तरीके से। मतलब साफ हो गया कि मोटी रकम के बदले ये लोग पुष्प के एजेंडे को चलाने के लिए एकदम तैयार हैं। बढ़िया चलाएंगे सर, बढ़िया तरीके से। पुष्प की इंडिया टीवी के डिप्टी वाइस प्रेसिडेंट सेल्स जितेंद्र कुमार से फोन पर भी बात हुई, जिसमें पुष्प जितेंद्र से मेनका गांधी, वरुण गांधी, मनोज सिन्हा और जयंत सिन्हा के अलावा गठबंधन की अनुप्रिया पटेल, उपेंद्र कुशवाहा और ओम प्रकाश राजभर के खिलाफ खबर चलाने की बात करते हैं, जिस पर जितेंद्र कहते हैं, ओके समझ गए, मतलब जो मिले उसको कर दो, मतलब दवाएं ना उसको। एक तो यार ये जो यूपी वाला पंगा हुआ है ना, ये बड़ा मुझे परेशान किए हुए है, ऊपर से डंडा बहुत ज्यादा है। Okay. जो हार गए ना ये वाला मामला, नहीं नहीं मैं बता रहा हूँ उसमें कहानी अंदर की क्या है जो संगठन के पास है, वो ये है मेनका गांधी और जो उनका पुत्र है वरुण गांधी और मनोज सिन्हा जो गाजीपुर वाले मंत्री हैं और ये जयंत सिन्हा, ये कायस्थ लॉबी और ये कुछ चक्कर था इनका, क्योंकि मनोज सिन्हा चाह रहे थे पहले सीएम होना
और मेनका जी हमेशा चाहती थी वरुण गांधी हो जाएं, तो ये जो इंटरनल क्लैश है, तो अभी कोशिश ये रखनी है कि मतलब अंदर की अंडरस्टैंडिंग में कि इनके इनके खिलाफ कोई अगर स्टडी चलती है तो उसे चलने दिया जाए, उसको डाउन प्ले मत करें, मतलब कटते हैं कटें। ओके हाँ, मतलब संगठन खुश रहेगा अगर उनका उनकी होती है। हाँ, तो और जो वरुण गांधी वाली एक सेक्स सीडी है जो हथियारों के दलाल के साथ है, इसकी एक वर्मा के साथ जो पहले, हाँ तो वो मैं तुम्हें प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है ना। तो एक बार भाई साहब को दिखा लेना ऊपर रजत जी को, जैसा वो ऊपर लेवल पे उनको जैसा आदेश होगा वो अपना देख लेंगे, लेकिन मटेरियल मैं आपके हाथ में पकड़वा दूंगा। और आधार के फेवर में थोड़ा चलता रहना चाहिए, क्योंकि हर चीज को हम आधार से लिंक कर रहे हैं, और पहले हम आधार का विरोध करते थे, तो अभी थोड़ा आधार के फेवर में हम कैंपेन भी चला रहे हैं, अगर आपने देखा होगा ना अभी। हाँ, बहुत बढ़िया कैंपेन चला रहे हैं हम लोग प्राइम टाइम पे। हाँ, तो आधार का तो थोड़ा सा वो हमारे फेवर में जाना चाहिए। और जैसे ही आप ये कह रहे हैं यूपी वाली बात जो है ना, हारे थे सीट पे, तो हम लोगों ने जो यूपी संवाद किया था ना उसके बाद वो हम लोगों ने ऑन एयर ही नहीं किया, क्योंकि अच्छा नहीं लगता ना कि उन्होंने बोला था योगी जी ने कि हम लोग जीतेंगे सीटों पे ये सब, तो इसलिए हम लोगों ने वो मेलो डाउन कर दिया, बहुत हम लोगों ने उसको दिखाया नहीं चैनल पे ज्यादा। हाँ हाँ हाँ, और अच्छा मैं ना अभी कभी भी मतलब हफ्ता 10 दिन में या 15 दिन में एक बार आपका मेरा संपर्क सीधा रहेगा। जी जी बिल्कुल। लोया जी भाई साहब के साथ तो खाली आर्थिक व्यवस्था है, पैसे की व्यवस्था है मेरे साथ, क्योंकि कई बार वो नागपुर का थोड़ा एजेंडा रहेगा देववाणी जी का, श्रीयुत मतलब अपने भागवत जी भाई साहब का, तो अगर मान लिया उनकी तरफ से कोई आदेश है किसी मिनिस्टर के खिलाफ जाने का तो मैं आपके कान में डाल दिया करूंगा, वो आप ऊपर चुपचाप डाल दिया बस अपने तरीके से, चुपचाप उनके कान में डाल दी मतलब। हाँ हाँ हाँ, और अपनी तरफ से योगी जी को, क्योंकि योगी मोदी जी की जोड़ी को थोड़ा आगे प्रमोट, मतलब योगी जी को ज्यादा अच्छा रखना है। हाँ आपके बिना कहे करते हम लोग, वो तो हम लोगों को सर वो तो आपको जानते हैं सर आचार्य जी। हाँ जी हाँ जी हाँ जी। अच्छा कई बार ये है ना जो फिनांस मिनिस्ट्री है, इसकी जो पॉलिसी है जैसे डिमोनेटाइजेशन है, भले ही संगठन को वो पसंद आई नहीं आई, लेकिन कई बार देखो क्या है, जो ऊपर के अध्यक्ष जी हैं या अपने सबसे बड़े प्रचारक जी हैं जो सबसे बड़े पद पे हैं आज, तो ये संगठन की पैदाइश है, लेकिन वो वकील थे, वो दरअसल उनकी व्यवस्था थोड़ी दूसरी है फिनांस मिनिस्टर साहब की, तो कई बार और उनकी वजह से कई 4 सालों में कई बार हमें लात भी लगी है, मतलब जो जो कीचड़ उछला है उसके पीछे शायद उनके डिसीजन भी हैं। हाँ जी बिल्कुल, है ना। तो FM साहब के साथ थोड़ा सा ठीक है, रजत भाई साहब का कि कलीग रहे हैं या क्लासमेट रहे हैं ठीक है, लेकिन अगर कहीं लगता है कहीं कोई बाइट या कोई एविडेंस आता है तो वो चलते रहना चाहिए, मतलब संगठन उनसे थोड़ी दूरी रखेगा, मतलब अगर जरूरत पड़ेगी तो चलना चाहिए, मतलब ऐसा कुछ है नहीं कि उन्हें हम पालना चाहते हैं, वो एक लायबिलिटी बनते जा रहे हैं। हाँ, तो भले ही उस पर पूरा फाइनेंस मिनिस्टर भी चेंज हो रहा है शायद, कोई कुछ चल रहा है, लेकिन अभी योगी जी जो बैठे हुए थे ना वहाँ पर, हाँ बाद में तो बोल रहे थे 23 मार्च को एक हम बड़ी आपको खुशखबरी देंगे, तो फाइनेंस मिनिस्टर होगा वो भी यूपी से होगा। अनुप्रिया पटेल जो अपना दल वाली है ये खुद मंत्री बन चुकी है, ज्यादा कुछ इनके पास है नहीं, लेकिन अकड़ बेशुमार है, तो ये उपेंद्र कुशवाहा और ओम प्रकाश राजभर जो योगी जी के मंत्री हैं, और वो दोनों दिल्ली में हैं अनुप्रिया पटेल, तो जो हमारे अलायंस पार्टनर हैं और छोटी पार्टीज हैं इनके खिलाफ कुछ लगता है तो इनको बजा दो। ओके हाँ, ताकि ये हमारे कंट्रोल में रहे, इनकी खींचा लेदर हो रही होगी तो हाँ कर दो आप। हाँ हाँ, अलायंस है ना, अलायंस, ये नहीं अपना दल नहीं होगा तो तुम्हारा दल होगा, तुम्हारा दल नहीं होगा तो हमारा दल होगा, कुकुर मुत्ते हैं, नहीं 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 नहीं, वो हैंड अपर हैंड रखना है, इनकी जो ब्लैकमेलिंग है वो खत्म हो जाएगी उसी दिन जब, हाँ हफ्ते में एक स्टोरी राइट, बस वो एक एजेंडे पे चलते रहना है। देश और दुनिया में करोड़ों लोग इंडिया टीवी देखते हैं, TRP रेटिंग में भी इंडिया टीवी टॉप 5 में रहता है, वेबसाइट फेसबुक और ट्विटर जैसे सोशल मीडिया माध्यमों के जरिए भी लाखों लोग इंडिया टीवी से जुड़े हैं।